सो हियर इज़ द लाइनअप ऑफ आवर ग्रुप। ये रही 4 निंजा 300। अभी इसमें से एक कम है, मैं लाइन वाइज बता देता हूँ कौन सी किसकी है। ये वाली जो ब्लू कलर है ये दिस वन बिलोंग्स टू अन्ना। ये वाली जो है ये जसनैन भाई की है। आई गेस उन्होंने बेच दी है ये। आई डोंट नो मेरी आवाज़ आ रही है कि नहीं, क्योंकि एग्जॉस्ट सबके ऑन है। दिस वन बिलोंग्स टू आयान विच हैज़ बीन सोल्ड, बट आयान के पास एक दूसरी भी है एंड इसको तो तुम लोग जानते ही हो। दिस वन बिलोंग्स टू मी। तो मेरी गाड़ी पे लगा हुआ है अक्रापोविच का रेप्लिका एग्जॉस्ट विच इज़ वेरी बेसी। इस पे स्टॉक है। इसके ऊपर मिफ का एग्जॉस्ट है जो कि बहुत ज़्यादा लाउड है, सर पकड़ लेता ही है। उसके बाद अन्ना की बाइक पे भी अक्रापोविच का एग्जॉस्ट लगा है जो कि बहुत ही बेसी और बहुत ही सटल है। इट साउंड्स रियली गुड।